हमारे वहाँ पे गाँव में बारिश। प्रणाम नमस्कार, कैसे आप सभी लोग? आप सभी खुश होंगे एंड बढ़िया होंगे। तो आपका स्वागत है मेरे दिव्या विष्ट ब्लॉग पे। और अभी जो मेरी ब्लॉगिंग की स्टार्टिंग हो रही है सुबह सुबह से, और अभी जो है फिलहाल मैं जा रही हूँ स्कूल, तो आपको सीधे स्कूल में जाके मिलती हूँ। ड्राइंग वगैरह कंप्यूटर पे, एंड यहाँ पे आप देख रहे होंगे, ये देखो ये बना रहे हैं। और ये है अन्नू का, और ये पवित्रा का है, ये बीच वाला अन्नू का है, इधर वाला कृष्णा का है। तो ये तीनों कर रहे हैं, देखो। और ये है कृष्णा ये है, तो ये कृष्णा का है इधर वाला हिस्सा, और ये है अन्नू का है बीच वाला हिस्सा, और ये है पवित्रा, तो ये पवित्रा करी है इसमें। और देखो इसका कितना प्यारा बन रहा है, ये देखो। सेम बना ली। तो यहाँ पे जो है पवित्रा ने कलर कर दिया, कितना प्यारा लग रहा है ना। ये देखो, बता रहा मुझे। तो गाइस अभी आप बताना इसमें से विनर कौन हुआ, इन तीनों में से किसने कितना अच्छा ड्राइंग किया है, बताना मुझे अभी। तो यहाँ पे जो है पवित्रा ने कर दी है ड्राइंग इसमें। अभी जो है अब अन्नू की बारी है, अन्नू कर रही है। भूल बोल जी आवाज है यार, ओ भूल ना कलर ले मुझे हो बड़ा लबड़ नहीं है, अपने नाम दिखा। अन्नू का आइसक्रीम बन गया है पिंक, ये देखो। अब कोई और यहाँ पे अन्नू ने कर दिया है येलो। एक और बचा है तेरा, उसमें भी कर। ग्रीन कर या तो स्काई ब्लू कर, जो भी करते हैं कर। चलो यहाँ पे नीचे भी तो कर। तो गाइस यहाँ पे अन्नू ने भी कर दिया है ड्राइंग। अब जो है कृष्णा की बारी है, और यहाँ पे आप कृष्णा कर रहे हैं, और कृष्णा का ये है, कृष्णा इसमें करेगा। इसने एकदम से अपना रंग चेंज कर दिया, इसने कुछ ऐसा कर दिया। यहाँ पे तेरे को वहाँ करना है, तेरे को यहाँ नहीं। भूल करो जो खराब को सारे सही हो रहने दे, कोई बात नहीं, वो हो जाता है फिर भी। कलर अब जो है लाइट वगैरह चले गए, जैसे कृष्णा की बारी है। जैसे यहाँ पे कृष्णा की बारी है, लाइट भी चली गई, कृष्णा बंद कर दे अब। और जितना भी है उसका मैं करती हूँ सेव, रुक जा। और यहाँ पे जितना भी है देखो, इसने कर दिया है, दोनों की बारी पूरी हो गई। और यहाँ पे जो है अब कृष्णा के वेर में लाइट चलेगी, तो कृष्णा इसको कल पूरा करेगा। सुना रहा है गाना। ओए मोहित था देख, अब गा फिर। इतना याद है। और यहाँ पे मोहित ने सुनाया बहुत अच्छा गाना। तो गाइस यहाँ पे काबू करी है, पैसे उड़ा दी है, ये देखो इसमें सारे ये काबू ने उसके उसमें गए हैं ना, तब स्कूल नहीं आ रखी। तो गाइस अभी जो है स्कूल की छुट्टी हो गई है क्या? हाँ, तो आज उनके वहाँ शिव जी मंदिर में उनका शिवरात्रि पूजा है ना, तब नहीं आई वो। किसके वहाँ? तुम्हारे वहाँ? अच्छा, क्या रे? कृष्णा कहाँ गया? आवाज लगा था कृष्णा चले गया होगा शायद, आगे कुछ ना आगे चले गया हो। आगे चले गया वो, रुका भी नहीं। बाय बाय, ओए बाय बाय बाय। की छुट्टी वगैरह भी हो गई है, तो अभी जो है मैं भी आ चुकी हूँ स्कूल से। बहुत धूप वगैरह बची हुई है, तो दिखाती हूँ अभी कैसा हो रखा है मौसम वगैरह। तो अभी जो है थोड़ी बहुत धूप वगैरह बची थी, अब वो भी चली गई है। तो अभी कैसा हो रखा है, सबसे पहले आपको वो दिखा रखा है। और अभी जो है धूप वगैरह भी चली गई है। अगर बारिश हो जाती तो अच्छा होता है, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा है। ये बारिश, और ये देखो बारिश से कैसा हो गया है, तो सभी लोग आ रहे हैं यहाँ से, और यहाँ से बारिश से ऐसा हो गया कुछ। ये देखो बारिश वैसे भी चाहिए थी, और आज बारिश हो गया, अच्छा हो गया। ये देखो
हमारे वहाँ पे गांव में बारिश हो गई है और अच्छा हो गया, क्योंकि बारिश पता है बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही थी और उतनी जो है खेतों में आजकल कुछ हो भी नहीं रहा था, और हम कुछ लगा भी रहे हैं तो मिर्च वगैरह तो सारे सूख जा रहे हैं पानी की वजह से। और आज जो है बारिश वगैरह हो गई है, बारिश तो चाहिए ही थी, तो अच्छा हो गया है, बारिश हो गई है गाँव में हमारे। ये देखो कितना अच्छा हो गया मौसम। वगैरह बंद हो गई है और बारिश होने के बाद से मौसम एकदम साफ और अच्छा हो गया। ये देखो तो गाइस, ये देखो अभी पूरा मौसम साफ हो गया और अच्छा हो गया है। ये देखो कितना अच्छा लग रहा है, अभी साफ दिख रहा है एकदम इसमें। बारिश ही हो रही थी फिर, और अभी जो है अभी तक तो बारिश ही हो रही थी और अभी थोड़ी बहुत तो बंद हो चुकी है, पर अच्छा हो रखा था कि आज बारिश हो गई, मौसम भी खुल गया था, साफ़ हो गया था। और अभी जो है थोड़ी बहुत ठंडी ठंडी हवा वगैरह भी चल रही है और मौसम काफ़ी अच्छा हो गया है। और अभी जो है रात वगैरह भी हो ही गई है, तो अब जो है रात वगैरह भी हो गई है, तो अब जो है मैं भी अपने ब्लॉग को पेंट करती हूँ, बहुत जल्द मिलूंगी अगले ब्लॉग में। और अब जो है तब तक जो है अपना ध्यान रखिएगा और फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय गाइस।